शहर में बीती रात से भारी बारिश के चलते कई जगहों पर जल भराव की स्थिति निर्मित हुई है। वहीं भारी बारिश के चलते केलो डैम से जल निकासी के लिए 4 गेट खोले गए हैं। कलेक्टर कार्तिकेय गोयल ने शहर में जल भराव से राहत के लिए नगर निगम और नगर सेना की टीम को मुस्तैदी से काम करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने केलो डैम से पानी छोड़े जाने के बाद चक्रपथ का निरीक्षण कर अधिकारियों से राहत कार्यों के बारे जानकारी ली। कलेक्टर श्री गोयल ने नगर निगम आयुक्त से जल भराव वाले इलाकों में पानी खाली किए जाने के बारे में जानकारी ली। आयुक्त सुनील चंद्रवंशी ने बताया कि अधिक प्रभावित क्षेत्रों में टीमें सुबह से काम पर लगी हैं। नालियों से पानी निकासी के साथ ही जरूरत के हिसाब से मोटर पंप से भी पानी खाली करने की तैयारी है। कलेक्टर श्री गोयल ने कहा कि बारिश के साथ जहां पानी निकासी में समस्या हो रही है, ऐसे इलाकों में प्राथमिकता से कार्य करें। इसके साथ ही उन्होंने जिला प्रशासन से अधिकारियों और स्वास्थ्य विभाग की ड्यूटी प्रभावित इलाकों में राहत एवं बचाव कार्यों के लिए लगाने के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि बारिश से राहत के साथ ही जल जनित रोगों से बचाव के लिए भी प्राथमिकता के साथ काम किया जाना है। नगर निगम आयुक्त सुनील चंद्रवंशी ने बताया कि नगर निगम अधिकारी कर्मचारी सहित सफाई अमले सहित 200 से अधिक लोगों को टीमों में बांटकर काम किया जा रहा है। 4 जेसीबी और 1 पोकलेन भी लगाई गई है। शहर में वार्ड नंबर 02 धानगढ़, वार्ड नंबर 03 संजय मैदान के पीछे, खेतपारा, बंगला पारा, भगवानपुर, वृंदावन कॉलोनी के पीछे, पैठा डबरी इलाकों में पानी निकासी की व्यवस्था के लिए टीमें काम कर रही है, जिससे जल भराव की समस्या को दूर किया जा सके। नगर निगम आयुक्त श्री चंद्रवंशी ने बताया कि धानगढ़, पैठू डबरी, खेतपारा, रेलवे अंडर ब्रिज में निकासी की व्यवस्था बनाकर जल जमाव दूर किया गया है। विनोबा नगर और मोदी नगर में जल निकासी के लिए काम किया जा रहा है, जहां नालियों से पानी निकालने की व्यवस्था में आज कल और परसों तीनों दिन के लिए येलो अलर्ट जारी हुआ है। तो रायगढ़ और हमारा जो कैचमेंट एरिया है नदियों का, उसमें भारी पानी की आवक की संभावना है। और क्योंकि रायगढ़ नगर में सुबह अर्ली मॉर्निंग से काफ़ी बारिश और बिजली और गरज के साथ हो रही है, तो कुछ जगहों से ये पॉइंट आया था कि शायद पानी का भराव हो रहा है। लेकिन ये देख रहे हैं कि ऑफकोर्स क्योंकि कम समय में बहुत ज़्यादा पानी गिर रहा है, तो पानी एकाएक कॉन्क्रीटेड एरियाज में, सीमेंट कॉन्क्रीट वाले इलाकों में बढ़ रहा है। लेकिन अगले आधे घंटे में फिर वो पानी क्लियर हो जा रहा है। दिन भर नगर निगम कमिश्नर साहब और जो होमगार्ड की हमारी टीम है, वो यही बात को देखते रहेंगे कि यदि बारिश रुकने के आधे घंटे बाद तक अगर कहीं पानी जाता नहीं है, क्लियर नहीं होता है, तो वो उस इलाके को फर्स्ट प्रायोरिटी पर क्लियर करेंगे। पूर्व वर्षों के आधार पर हमें मालूम है कहाँ कहाँ पर बारिश होती है, तो वहाँ पर विशेष रूप से टीम्स और जेसीबी तैनात करके रखे हैं। एक हमारे यहाँ बाढ़ आपदा राहत शाखा का कंट्रोल रूम भी है। मेरा सभी से अनुरोध है कि यदि आपके इलाके में पानी भरता है तो उस कंट्रोल रूम में भी आप फ़ोन करके अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। मेरा अनुरोध है कि जब बारिश गिर रही है उस दौरान आपके घर के सामने भरे हुए पानी की शिकायत इसलिए ना करें क्योंकि वो बारिश गिरता रहेगा। बारिश रुकने के बाद यदि आप करेंगे तो किसी प्रकार का प्रभावी कदम किया जा सकेगा। तीसरा चीज़ है कि जो हमारा केलो बांध में भी काफ़ी आवक हो गया है, तो उस बांध में भी पानी हम लोग धीरे खोलना शुरू किए हैं। लेकिन यही अभी केलो प्रोजेक्ट के भी इंजीनियर लोग यहीं पे हैं, तो उन लोगों से समन्वय कर जो चक्रपथ है इस पे वाटर लेवल उस चक्रपथ को ना डुबाए, उस लेवल तक हम मेंटेन कर रहे हैं। लेकिन यदि आगे 1-2 दिनों में पानी ज़्यादा बढ़ेगा तो हमें शायद लेवल खोलना और पड़ेगा, जिससे चक्रपथ संभवतः थोड़ा पानी के नीचे जा सकता है। सभी से अनुरोध है कि शहर में जो केलो का मरीन ड्राइव है और चक्रपथ, इन दोनों पर यदि आप पानी पाते हैं तो कृपया अपनी गाड़ी को किसी हालत में वहाँ पर ना जाए। महानदी और केलो की क्या स्थिति लग रही है सर? महानदी का डेंजर पॉइंट 192 मीटर्स है। महानदी नहीं, बेसिकली हीराकुद का डेंजर पॉइंट 192 मीटर्स है। और वो आज सुबह की स्थिति में फिर से उड़ीसा सरकार ने, क्योंकि हम लोगों का रिक्वेस्ट सुना है और उन लोगों ने पिछले 3 दिनों से 20 गेट खोल के रखे हैं, जो कि आज के दिन 2 गेट उन्होंने बंद कर दिए हैं क्योंकि पानी का भराव कम हो गया था, तो 18 गेट खुले हैं। तो 188 मीटर्स जो पानी था वो आज सुबह शायद 187 सेंटीमीटर्स पे चला गया है। हमारे ज़िले का सबसे पहला गांव जो यदि डुबान में जाएगा उसकी वजह से, तो वो सूरजगढ़ नाम का गांव है। सूरजगढ़ में आज सुबह की स्थिति है, वहाँ पे हम लोगों ने लोगों से फीडबैक भी लिया, वीडियो भी लिया है। तो
कल की तुलना में वहाँ पे जो नदी का लेवल था और थोड़ा नीचे ही हो गया है। तो हम लोग वो मेंटेन करे रखते हैं। कोशिश रहेगी कि आउटफ्लो को आउटफ्लो हीराकुद से इतना रहे जिससे कि चंद्रपुर, टिमरलगा और हमारा जो सूरजगढ़ है, ये इलाके डुबान में यथासंभव ना आए। बेसिकली सभी फ्रंट्स पर न केवल आपके शहर अकेले के लिए बल्कि सारी नदी और डैम सिस्टम्स में सही समय पे बांध खुल जाएं, उसकी मॉनिटरिंग रेगुलर हो रही है। मेरा सभी से अनुरोध है, रिस्की बिहेवियर में ना इंडल्ज करें। रिस्की बिहेवियर का मतलब किसी नदी नाले में उतर जाएं, मज़ा आपका बहुत कम समय में डेंजर में तब्दील हो सकता है। हम लोग सब प्लीज़ वीडियो किसी भी तरह के शॉर्ट्स जो बोलते हैं रील्स कृपया करके जल बहाव के एरिया में ना करें, आपको बहुत ज़्यादा रिस्क हो सकता है। मेरा आपसे पर्सनल अपील है, प्लीज़ इस तरह का कोई रिस्की बिहेवियर ना करें। एंड दैट्स इट। आप जो बाढ़ राहत कंट्रोल रूम है उसमें आप समय समय पे इनपुट फीडबैक देते हैं। स्थिति कंट्रोल में सर पूरे जिले में एज ऑफ नाउ है, लेकिन अभी बारिश क्योंकि अगले 3 दिन का अनुमान है, हम लोग को सबको नज़र रखनी पड़ेगी। मेरा सभी से लास्ट अपील है, जब बारिश रुके सबसे पहले अपने घर में एक राउंड करने, छतों पे ज़रूर चले जाएं। जो भी खुले पानी के स्रोत हैं, कूलर हो गए, पानी टंकी हो गए, सबको उड़ेल दो, क्योंकि इसके बाद डेंगू और मलेरिया का रिस्क रहता है और हमारे शहर में डेंगू भी बढ़ रहा है। हम लोग का प्रयास रहेगा, आज कल परसों 3 दिन हम लोगों ने इसमें डेंगू के लिए एक विशेष, जो 8 वार्ड हमारे शहर में प्रभावित हैं, उसके लिए वहाँ पे हम विशेष जल भराव को हटाने का हम एक श्रमदान भी करने के लिए जा रहे हैं। समाज प्रमुखों से उसके लिए बात हो रखी है। मेरा अनुरोध है कि आप लोग जहाँ भी रहते हो सबसे पहले पानी को उड़ेल दिया करो जैसे बारिश होती है। थैंक यू सर।